So, बेटे, I took one test on Monday. ठीक है, so let's discuss that test. First question: receipts which do not affect asset or liability status of the government. Four options are there. You know the answer. It is revenue receipts. Second question: amount of fiscal deficit is equal to disinvestment, recovery of loan, borrowings, taxes. So right answer is borrowings. Which of the following is not a revenue receipt? How do we identify whether the receipt is a revenue or not? One which neither creates liability nor reduces asset. So let's see. Recovery of loan. Recovery of loan. Loan recover ho gaya. Reduces asset. So it is not a revenue receipt. Foreign grants. Jo hume grants aa rahi hain bahar se. Kya? Ye revenue hai. Question kya hai? Which of the following is not a revenue receipt? So answer was A option. Recovery of loan. But let's discuss why other options are not correct. Foreign grants. Foreign country se jo hume grant aayi bete. वो हमने वापस नहीं करनी. उसके ऊपर हमारी कोई लायबिलिटी क्रिएट नहीं हुई, ना ही हमारा कोई एसेट रिड्यूस हुआ. जैसे WHO ने कोविड विक्टिम्स के लिए ग्रांट दी. डू यू रिमेम्बर जब पॉजिटिव केसेस आ रहे थे इनिशियली, फर्स्ट जब हमारी आई थी वेव, तो जितने भी पॉजिटिव केसेस आते थे उसको WHO 2.5 लाख रुपया भेज रहा था. तो वो जो ग्रांट गवर्नमेंट को आ रही है वो हमने वापिस नहीं करनी है. लाइबिलिटी क्रिएट नहीं हुई है, एसेट रिड्यूस नहीं हुआ है. सो इट इज वेरी मच रेवेन्यू रिसीट. प्रॉफिट्स ऑफ पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, दिस इज ऑल्सो रेवेन्यू रिसीट. जैसे रेलवे है, इसके जो प्रॉफिट्स हो रहे हैं वो ना तो गवर्नमेंट के ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट कर रहे हैं, ना ही गवर्नमेंट का एसेट रिड्यूस करते हैं. वेल्थ टैक्स, टैक्स रिसीट्स आर रेवेन्यू रिसीट्स, रीजन इज सेम. ओके, मूविंग अहेड. प्राइमरी डेफिसिट इक्वल्स, ए ऑप्शन इज बोरोइंग, बी ऑप्शन इज इंटरेस्ट पेमेंट्स, सी ऑप्शन इज बोरोइंग्स लेस इंटरेस्ट पेमेंट्स. दैट इज द राइट ऑप्शन. बोरोइंग्स क्या होती है? फिस्कल डेफिसिट. यही करवाया ना बेटे आपको. प्राइमरी डेफिसिट क्या है? फिस्कल डेफिसिट माइनस इंटरेस्ट पेमेंट्स. तो यहां पे फिस्कल डेफिसिट की जगह क्या लिख दिया? Borrowings. So borrowings less interest payments is the right option. Next, direct tax is called direct because it is collected directly from A, the producers on the goods produced, B, the sellers on the goods sold, the buyers of the goods, the income earners. Income tax कौन देते हैं? Income earners देते हैं. ठीक है, प्रोड्यूसर, सेलर, बायर, ये सब कौन सा टैक्स देता है? इनडायरेक्ट टैक्स. क्लियर? नेक्स्ट, द वे बाय विच द गवर्नमेंट कैन फाइनेंस इट्स बजटरी डेफिसिट. गवर्नमेंट अपने बजटरी डेफिसिट को कैसे फाइनेंस कर सकती है? ए, डेफिसिट फाइनेंसिंग, बी, बोरोइंग्स, सी, दिस इन्वेस्टमेंट, डी, ऑल ऑफ दीज. ऑल ऑफ दीज. गवर्नमेंट का बजट घाटे में जा रहा है, यानी एक्सपेंडिचर इज एक्सीडिंग द रिसीट्स. इन दैट केस गवर्नमेंट कैन फाइनेंस इट थ्रू बोरोइंग्स और डेफिसिट फाइनेंसिंग. व्हाट इज डेफिसिट फाइनेंसिंग? प्रिंटिंग ऑफ न्यू करेंसी नोट्स बाय RBI. डेफिसिट फाइनेंसिंग इज प्रिंटिंग ऑफ न्यू करेंसी नोट्स बाय RBI. And third is disinvestment. So all of these are the right options. Next, bete, which of the following is a correct measure of primary deficit? इनमें से primary deficit का correct measure क्या है? A, fiscal deficit minus revenue deficit. Yes or no? No. Revenue deficit minus interest payments? No. Fiscal deficit minus interest payment? Yes. So that's the right measure of primary deficit. Next,
The components of government budget are revenue expenditure, capital expenditure, revenue receipts and revenue expenditure, all of these. The budget hai, it comprises of revenue receipts, capital receipts, revenue expenditure, capital expenditure. So all of these. Okay. Disinvestment by government means selling of its fixed capital assets, selling of shares of public enterprises held by it, selling of its building, all of the above. Selling of shares of public enterprises. Then, which of the following is a source of capital receipt? Kaun si hoti hai capital receipt? Which either reduces assets or creates liability. Foreign donations, वो वापस नहीं करनी, no liability is created. Dividend, government ने कहीं investment की हुई है, उसके बदले उसको dividend आया, liability create नहीं हुई, तो ये capital नहीं है. Disinvestment, it is a capital receipt. Reason leads to reduction of asset. Okay. Next, which of the following sources of receipts in government budget increases its liability? इनमें से कौन सा सोर्स है गवर्नमेंट की रिसीट्स का जिसके करके लाइबिलिटी क्रिएट होती है? इन अदर वर्ड्स, ही इज आस्किंग विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ कैपिटल रिसीट, है ना? डायरेक्ट टैक्स, यस और नो? बेटे टैक्स नेवर क्रिएट्स लाइबिलिटी ऑन द गवर्नमेंट, ठीक है? ऑलवेज रिमेंबर, एनी काइंड ऑफ टैक्स, जहां पर वर्ड टैक्स लग गया, ये कभी भी गवर्नमेंट के ऊपर लाइबिलिटी क्रिएट नहीं करता, ठीक है? ओके, जस्ट वेट. रिकवरी ऑफ लोन, डज इट क्रिएट लाइबिलिटी ऑन द गवर्नमेंट? क्या करता है ये? रिड्यूसेस एसेट्स. बोरोइंग्स, it creates liability. So right option is borrowings. Next, borrowing in government budget is A, revenue deficit, B, fiscal deficit, C, primary, D, deficit in taxes. Right answer is fiscal deficit. Okay, primary deficit in government budget will be zero when? Primary deficit kab zero hoga? A, revenue deficit is zero. B, net interest payments is zero. Fiscal deficit is zero. Fiscal deficit is equal to interest payment. Interest payment. अच्छा मुझे बताओ, अगर interest payment zero हो गई तो primary deficit क्या होगा? It will be equal to fiscal deficit. आ गया समझ? क्या होता है प्राइमरी डेफिसिट? माइनस इंटरेस्ट पेमेंट. ये कब जीरो होगा? व्हेन दिस इज इक्वल टू दिस. अगर ये जीरो हो गया, दिस विल बी इक्वल टू दिस. देन आइडेंटिफाई विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज ट्रू. ए, फिस्कल डेफिसिट इज डिफरेंस बिटवीन प्लान्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर एंड प्लान्ड रेवेन्यू रिसीट्स. करेक्ट है ये? नहीं. फिस्कल डेफिसिट इज डिफरेंस बिटवीन टोटल प्लान्ड एक्सपेंडिचर एंड टोटल प्लान्ड रिसीट्स. नो, प्राइमरी डेफिसिट इज द डिफरेंस बिटवीन टोटल प्लान्ड रिसीट्स एंड इंटरेस्ट पेमेंट्स. नो, फिस्कल डेफिसिट इज द सम टोटल ऑफ प्राइमरी डेफिसिट एंड इंटरेस्ट पेमेंट्स. व्हाट इज फिस्कल डेफिसिट? Primary deficit plus interest payment. ठीक है, मतलब net borrowings exclusive of interest payments plus interest payments. Okay. Which of the following is not a capital expenditure? Capital expenditure कौन सा नहीं है? यानी revenue expenditure कौन सा है? Which of the following is not a capital expenditure? Capital expenditure कौन सा होता है?
either creates assets or reduces liability. Loans, advance to the state government. It's a capital expenditure or not? No. Loans advance to the state government. हम बजट कर रहे हैं यूनियन गवर्नमेंट का. मैं यूनियन गवर्नमेंट हूं, आप स्टेट हो, ठीक है. मैंने एक स्टेट को लोन दिया, ये मेरे किस, ये मेरा कौन सा एक्सपेंडिचर है? मैंने जब किसी को लोन दिया बेटे, मेरा, मेरी बैलेंस शीट में कहां जाएगा? एसेट क्रिएट होगा या लाइबिलिटी? लोन दिया तो एसेट क्रिएट हुआ ना, तो फिर ये मेरा कैपिटल एक्सपेंडिचर ही हुआ, इजंट इट? It's a capital expenditure for me. Yes, we have to identify which of them, these is not a capital expenditure. तो मैंने लोन दिया या यूनियन गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट को लोन दिया, ये यूनियन गवर्नमेंट का कैपिटल एक्सपेंडिचर है. तो आगे चलते हैं, कंस्ट्रक्शन ऑफ स्कूल बिल्डिंग, ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है बेटे. स्कूल बिल्डिंग एसेट क्रिएट हुआ, ठीक है. रीपेमेंट ऑफ लोन, लोन रीपे कर दिया, लाइबिलिटी कम हो गई, यानी ये भी कैपिटल एक्सपेंडिचर है. टैक्स रिसीट, ओके, ये आना, एक्चुअली ये एक्सपेंडिचर है ना, आना चाहिए था, इट शुड बी एक्सपेंडिचर इनकर्ड ऑन द कलेक्शन ऑफ टैक्स. एक्सपेंडिचर, मैं इसको भी करेक्ट कर देती हूँ, एक्सपेंडिचर इनकर्ड on the collection of tax, ठीक है, expenditure on collection of tax, so this would be the right answer, ठीक है. आगे देखिए, which of the following is not a non-tax revenue receipt? ध्यान से समझो, इनमें से कौन सा non-tax revenue receipt नहीं है? इसका मतलब tax receipt identify करनी है. जो non-tax नहीं है वो क्या हो गया? Tax. GST is a tax receipt. आ गया answer? ठीक है, external grant, dividend, disinvestment, ये grant और dividend tax receipt है, और डिसइन्वेस्टमेंट कैपिटल रिसीट है. ग्रांट, हाँ, ओके, हाँ, तो हमने टैक्स ही करनी थी ना, ये नॉन टैक्स है, यही बोला मैंने. ओके, नाउ एसर्जन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस, बेटे मैं एक बार ही समझा देती हूँ, ऐसे प्लस वन में भी समझाए थे. एसर्जन रीजनिंग वाले क्वेश्चंस में क्या होता है बेटे? देयर आर टू टाइप्स ऑफ स्टेटमेंट्स. वन इज एन एसर्जन. Assertion means you are asserting something. You are just stating something. It's a statement. Ek fact state kiya hai. Theek hai? Dusri, reason. Yaani, ye jo statement hai, iska reason kya hai? Ab char options hote hai iske basis par. Jo pehla option hota hai, usme A true hai. ये फैक्ट, वो कहते, आप कह रहे हो ये जो स्टेट कर रहा है वो फैक्ट है, ऐसा ट्रू है, ए ट्रू है और आर उसका रीजन है. ये जो पहली स्टेटमेंट है ये ट्रू है और जो दूसरी स्टेटमेंट है वो इस स्टेटमेंट का रीजन है. बी ऑप्शन, ए ट्रू है, आर भी ट्रू है, लेकिन आर ए का रीजन नहीं है. है दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू, लेकिन दिस इज नॉट द रीजन ऑफ ए. सी, ए ट्रू है, आर फॉल्स है. डी, ए फॉल्स है, आर ट्रू है. तो बेटे अगर आपको सबसे पहले आपने ये स्टेटमेंट्स पढ़नी है, क्या ए ऑप्शन करेक्ट है या नहीं, उसके लिए मैं आपको एक टिप दे सकती हूं. आप ए पढ़ो, आर पढ़ो, पहले अलग अलग इंडिविजुअली पढ़ो. अगर आपको कहीं पता चल गया कि आर इनकरेक्ट है या इनमें से कोई इनकरेक्ट है, फिर तो दोनों में से सी या डी में से ऑप्शन, ठीक है. सी और डी अगर ऑप्शन हो ना तो वो पता चल जाते हैं बच्चों को. प्रॉब्लम कहां आती है?
ए और बी में, आपको ये समझ में नहीं आता कि ये इसका रीजन है या नहीं है, ठीक है? तो काफी सोचना पड़ता है, गलत हो जाती है कई बारी, लेकिन अब उसके लिए अपने आप को वेरीफाई करने के लिए फैक्ट आप ऐसे कर सकते हो, इसको पढ़ा फिर उसको बोला बिकॉज, ये स्टेटमेंट पढ़ने के बाद बोला बिकॉज फिर आर पढ़ा, देखो जाता है कि नहीं, समझ में आया? ये इसका रीजन है तो इसका मतलब दिस इज सो बिकॉज ऑफ दिस, तो बिकॉज दोनों के बीच में डाल के देखो क्या सेंस बनती है या नहीं बनती, ठीक है? सो सोचना पड़ता है, अभी देखते हैं पहला क्वेश्चन, एग्जाम्पल से आपको क्लियर हो जाएगा। सो रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स assertion एंड रीजन, चूज वन ऑफ द करेक्ट alternatives गिवन बिलो। assertion क्या है? इन ए गवर्नमेंट बजट प्रोडक्शन ऑफ गुड्स विच आर इंजूरियस टू हेल्थ इज डिस्करेज थ्रू हैवी टैक्सेशन। गवर्नमेंट बजट में वो कहता है ऐसे गुड्स जो कि हेल्थ के लिए इंजूरियस हैं, उनकी प्रोडक्शन को रोका जाता है हैवी टैक्सेशन लगा के, एंड प्रोडक्शन ऑफ सोशली यूजफुल गुड्स इज इनकरेज्ड थ्रू सब्सिडीज। जो कि ऐसे गुड्स हैं जो सोशली यूजफुल हैं, उनकी प्रोडक्शन को इनकरेज किया जाता है सब्सिडीज देके, ठीक है? इफ प्राइवेट सेक्टर डज नॉट टेक इनिशिएटिव इन सर्टन एक्टिविटीज गवर्नमेंट डायरेक्टली कंट्रोल्स देम लाइक वाटर सप्लाई सैनिटेशन एटसेट्रा। फैक्ट है ये स्टेटमेंट ट्रू लग रही है? मतलब आपका ये वाला ऑप्शन गलत हो गया, अब आपको चूज करना है ए बी या सी में से। क्यों? क्योंकि आपका assertion जो है वो करेक्ट है। क्या बताया उसने assertion में कि गवर्नमेंट जब बजट बनाती है तो ऐसी चीजें जो हेल्थ के लिए इंजूरियस है जैसे कि सिगरेट लिकर, इनके ऊपर हैवी टैक्सेशन लगा के इनकी प्रोडक्शन डिस्करेज की जाती है, और जो सोशली यूजफुल चीजें हैं इनकी प्रोडक्शन को इनकरेज किया जाता है सब्सिडीज देके। साथ ही साथ अगर गवर्नमेंट को लगता है कि प्राइवेट सेक्टर कुछ एक्टिविटीज में इनिशिएटिव नहीं लेता है तो उसको गवर्नमेंट कंट्रोल कर लेती है, जैसे वाटर सप्लाई है, सैनिटेशन है, ठीक है? ऐसा ही होता है हमारी कंट्री में। आर देखो, रीजन द गवर्नमेंट सीक्स टू एलोकेट रिसोर्सेज विद अ व्यू टू बैलेंस द गोल्स ऑफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन एंड सोशल वेलफेयर। इट इज द एलोकेटिव फंक्शन इन गवर्नमेंट बजट एज गवर्नमेंट अटेम्प्ट्स टू प्रोवाइड सर्टेन गुड्स एंड सर्विसेज व्हिच कैनॉट बी प्रोवाइडेड थ्रू द मार्केट मैकेनिज्म। तो आर जो स्टेटमेंट है वो कह रही है कि गवर्नमेंट इस तरह से एलोकेट करती है रिसोर्सेज को ताकि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन और सोशल वेलफेयर के गोल्स को वो बैलेंस कर सके, ठीक है? और गवर्नमेंट उन गुड्स की प्रोडक्शन को इनकरेज करती है थ्रू इट्स बजट, थ्रू इट्स एलोकेटिव फंक्शन विच कैनॉट बी प्रोवाइडेड थ्रू मार्केट मैकेनिज्म। मार्केट मैकेनिज्म क्या होता है? डिमांड एंड सप्लाई। डिमांड जिनकी ज्यादा है उनकी प्रोडक्शन ज्यादा होती है या नहीं? अगर सिगरेट की डिमांड ज्यादा है तो लोग सिगरेट ज्यादा प्रोड्यूस करेंगे, इससे क्या होगा? प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन तो होगा लेकिन सोशल वेलफेयर नहीं हो पाएगा, है ना? अब किसानों को वीट में कोई प्रॉफिट नहीं मिल रहा तो वो क्या करेंगे? वो अपनी जमीन मॉल बनाने के लिए बेच देंगे, क्योंकि मार्केट मैकेनिज्म है ये। मार्केट मैकेनिज्म क्या कहता है? जिन चीजों की डिमांड ज्यादा है उसी की प्रोडक्शन होती है, जिसमें प्रॉफिट ज्यादा है प्रोड्यूसर्स उसी को प्रोड्यूस करता है। तो ऐसे तो किसान रहेंगे ही नहीं, जमीन रहेगी नहीं, तो गवर्नमेंट उनको कैसे इनकरेज करती है? बाय प्रोवाइडिंग देम सब्सिडीज, ठीक है? तो गवर्नमेंट उन चीजों को प्रोडक्शन करने का इनकरेज करती है जिसको मार्केट मैकेनिज्म फेल हो जाता है प्रोवाइड करने में। सो ये इसका रीजन है या नहीं है? है। ए इज ट्रू, आर इज द रीजन ऑफ ए, ठीक है? गवर्नमेंट क्यों अपने टैक्स में इनकरेज करती है सोशली यूजफुल को और डिस्करेज करती है हेल्थ इंजूरियस गुड्स को? क्योंकि मार्केट मैकेनिज्म फेल हो जाता है तो गवर्नमेंट को प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन
और सोशल वेलफेयर में बैलेंस बिठाने के लिए ये करना पड़ता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, अगेन असर्शन, बोरोइंग्स बाय द गवर्नमेंट फ्रॉम जनरल पब्लिक, आरबीआई एंड रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आर कैपिटल रिसीट्स। यहां तक ट्रू है स्टेटमेंट बेटे? जो गवर्नमेंट बोरो करती है, चाहे पब्लिक से करे, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से करे या आरबीआई से करे, ये गवर्नमेंट की कैपिटल रिसीट्स हैं। आगे सुनो, रिकवरी ऑफ लोन बाय गवर्नमेंट एंड सेल ऑफ शेयर्स बाय पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस आर ट्रीटेड एज कैपिटल रिसीट्स इन गवर्नमेंट बजट। जो गवर्नमेंट की रिकवरी ऑफ लोन है और गवर्नमेंट जो शेयर बेचती है, वो गवर्नमेंट के बजट में कहां जाते हैं? कैपिटल रिसीट्स में जाते हैं। ये भी ट्रू है, ट्रू है। तो ये मतलब assertion is true? तो आपको इन तीनों में से देखना है। रीजन देखो, कैपिटल रिसीट्स आर दोज एस्टिमेटेड रिसीट्स ऑफ द गवर्नमेंट ड्यूरिंग द फिस्कल ईयर व्हिच अफेक्ट एसेट और लायबिलिटी स्टेटस ऑफ द गवर्नमेंट। दीज क्रिएट अ कॉरेस्पॉन्डिंग लायबिलिटी फॉर द गवर्नमेंट और लीड टू द रिडक्शन ऑफ एसेट। पहले उसने बताया ये चीजें कैपिटल रिसीट्स हैं, रिकवरी ऑफ लोन, डिसइन्वेस्टमेंट, बोरोइंग, क्या है? कैपिटल रिसीट्स हैं। सही बताया उसने। फिर उसने कहा कैपिटल रिसीट्स वो होती हैं जिसके करके या तो एसेट रिड्यूस होता है या लायबिलिटी क्रिएट होती है। तो ये इसका रीजन ही है, दीज आर ट्रीटेड एज कैपिटल रिसीट्स बिकॉज कैपिटल रिसीट्स आर दोज विच आइदर मेक सेंस और डज नॉट मेक सेंस। मेक सेंस, सो ए इज ट्रू। बेटे देखो, सबसे पहले उसने assertion में बोला कि गवर्नमेंट की जो borrowings है, गवर्नमेंट की जो रिकवरी ऑफ लोन है और डिसइन्वेस्टमेंट रिसीट्स हैं, ये कैपिटल रिसीट्स में आती हैं। जब गवर्नमेंट बजट बनाती है तो इनको कैपिटल रिसीट्स में डालती है। ठीक है, फिर उसने कहा कैपिटल रिसीट्स वो होती हैं जिसके करके या तो गवर्नमेंट का एसेट कम होता है या लायबिलिटी क्रिएट होती है। तो ये इसका रीजन बना कि नहीं? दीज आर कैपिटल बिकॉज कैपिटल रिसीट्स आर दोज विच अफेक्ट एसेट और लायबिलिटी। सो दीज आर अफेक्टिंग एसेट एंड लायबिलिटी, so these are classified as capital receipts. Is side bete clear hai sabko? Anyone having doubt you can ask. Okay, next, identify the incorrect statement. Isme se incorrect statement identify karni thi. A, the government can finance its budgetary deficit through borrowing, disinvestment and deficit financing. Correct hai ya nahi? Jab government ko ghata padta hai to government kahan se finance karti hai? बोरोइंग कर लेती है जनरल पब्लिक से या आरबीआई से नोट छपवा लेती है, जिसको डेफिसिट फाइनेंसिंग कहते हैं, या अपने पब्लिक एंटरप्राइजेस के शेयर बेच के अपना डेफिसिट ऑफसेट कर लेती है, जिसको डिसइन्वेस्टमेंट कहते हैं। ट्रू है ना ये? फिस्कल डेफिसिट इक्वल्स बोरोइंग, ये भी ट्रू है। रिकवरी ऑफ लोन इज अ रेवेन्यू रिसीट, दिस इज फॉल्स। Recovery of loan is capital receipt. Why? Reduces asset. Okay. Next, which one of the following is not the objective of the government budget? A, reallocation of resources. Budget nahi hai. Ye budget ka object hai. Abhi to ye kiya. Haan, theek hai. Economic stability. ये भी बजट का ऑब्जेक्टिव है, इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को दूर करना। इंक्रीजिंग रीजनल डिस्पैरिटीज, हमने रीजनल डिस्पैरिटीज को दूर करना है, बढ़ाना नहीं। इकोनॉमिक ग्रोथ ऑब्जेक्टिव है। सो आंसर इज सी। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन इनडायरेक्ट टैक्स? कॉर्पोरेट टैक्स, वैल्यू एडेड टैक्स, सर्विस टैक्स, एक्साइज ड्यूटी। इट इज अ डायरेक्ट टैक्स। क्या होता है कॉर्पोरेट टैक्स? कंपनीज के ऊपर, इंडस्ट्री नहीं, कंपनी। कॉर्पोरेट वर्ड क्या है? कंपनी। कॉर्पोरेट्स के, कंपनीज के प्रॉफिट के ऊपर जो टैक्स लगता है उसको क्या कहते हैं? कॉर्पोरेट टैक्स। देन एस्चीट,
is an example of capital receipt, revenue receipt, capital expenditure, revenue expenditure. Revenue receipt. जी एक मिनट.